परमात्मा प्रकाश आचार्य भगवान योगिंदु देव रचित परमात्मा प्रकाश नो स्वाध्याय आपणे करी रह्या छीए। एमां 97મી गाथा सुधी स्वाध्याय पूरो कर्यो छे। हवे आजे आगळ 98મી गाथा लईए छीए। 98મી गाथाना उपोध गाथमां कहे छे के आगे ऐसा कहते हैं कि जिसके राग रहित मन में शुद्ध आत्मा की भावना नहीं है, उनके शास्त्र पुराण तपस्रण क्या कर सकते हैं, अर्थात कुछ भी नहीं कर सकते। तो गाथा 98। आत्मा निज मनसी निर्मल नियमेन वस्ति न यस्य शास्त्र पुराणानि तपश्चरणम मोक्षम अपि कुर्वन्ति किम तस्य। गाथाना अर्थमां कहे छे कि यस्य निज मनसी निर्मल आत्मा नियमेन न वस्ति, जिसके निज मन में निर्मल आत्मा निश्चय से नहीं रहता, तस्य शास्त्र पुराणानि तपश्चरणमपि किं मोक्षं कुर्वन्ति। उस जीव के जिसके निज मन में निर्मल आत्मा निश्चय से नहीं रहता, उस जीव के शास्त्र के पुराण तपस्या भी क्या मोक्ष को कर सकते हैं, कभी नहीं कर सकते। गाथा गुजराती में लिए आत्मा निर्मल निज मने वशे न नियमे जाए शास्त्र पुराणों तप विधि करे मोक्ष शू त्याय। जेना पोताना मन में निश्चय थी निर्मल पवित्र आत्मा निवास नथी करतो, ते जीव ने शास्त्र पुराण तथा तपस्या आदि शू मोक्ष आपी सके, अर्थात न ज आपी सके। विस्तार अपने लीए छे। वितराग निर्विकल्प समाधि रूप शुद्ध आत्म भावना जेने नथी, तेने शास्त्र पुराण ने तपश्चरण निरर्थक छे। अहियां जे अर्थ करवामां आव्यो एमां ए रीते लीधु के वितराग निर्विकल्प समाधि रूप आ बधा विशेषण मुकवामां आव्या। वितराग निर्विकल्प समाधि रूप शुद्ध आत्म भावना जेने नथी, मूळ वात तो ए ज हती कि जेना मन में निश्चय थी निर्मल पवित्र आत्मा निवास नथी करतो, एम कहू एनो अर्थ ए थयो। निश्चय थी निर्मल पवित्र आत्मा निवास नथी करतो एनो अर्थ शू थयो? एनो अर्थ आ रीते लेवामां आव्यो कि वितराग निर्विकल्प समाधि रूप शुद्ध आत्म भावना जेने नथी, तेने शास्त्र पुराण अने तपश्चरण निरर्थक छे। एटले पछी प्रश्न थयो
તો શું તેઓ સર્વથા તદ્દન નિષ્ફળ છે? શાસ્ત્ર, પુરાણ, તપશ્ચરણ એ સર્વથા નિષ્ફળ છે? તો તેનું સમાધાન આપ્યું કે સર્વથા નહીં, તેઓ સર્વથા નિષ્ફળ નથી. જો વિતરાગ સમ્યક સ્વરૂપ શુદ્ધ આત્મા જ ઉપાધિ છે એવી ભાવના સહિત હોય તો તેઓ મોક્ષના બહિરંગ સહકારી કારણ છે. જેને શુદ્ધ આત્મા જ ઉપાધિ છે એવી જેને અંતરમાં ભાવના છે એને આ બધા શાસ્ત્ર, પુરાણ, તપશ્ચરણ આ બધું જે છે તે બહિરંગ સહકારી કારણ છે અને તેના અભાવમાં તેઓ પુણ્ય બંધના કારણ છે. એટલે કે જેને શુદ્ધ આત્મા ઉપાધિ નથી, શુદ્ધ આત્માની ભાવના નથી, એને આ બધું જે છે તે માત્ર પુણ્ય બંધનું કારણ છે. અને પછી આગળ ત્રીજી વાત પણ લીધી કે મિથ્યાત્વ રાગ આદિ સહિત હોય તો તેઓ પાપ બંધના કારણ છે. જેમ રુદ્ર પુરુષને વિદ્યાનુવાદ નામના દસમા પૂર્વ સુધી શાસ્ત્ર ભણવા છતાં અગિયાર અંગ અને બારમા અંગમાં ચૌદ પૂર્વ આવે એમાંથી દસ પૂર્વ સુધીનો એને શાસ્ત્ર અભ્યાસ, કેટલો શાસ્ત્ર અભ્યાસ કહેવાય. એટલે કહે છે કે જેમ રુદ્ર પુરુષને વિદ્યાનુવાદ નામના દસમા પૂર્વ સુધી શાસ્ત્ર ભણવા છતાં પાપ બંધના કારણ થયા હતા, તો એ રીતે એ જો મિથ્યાત્વ રાગાદી સહિત એવા પરિણામ કરે શાસ્ત્ર વાંચન, પુરાણ, તપશ્ચરણ, તો એને પાપના બંધ વિશેષ થાય, પુણ્યના બંધ ઓછા થાય. સમજવા જેવી ગાથા છે, ગુરુદેવે આ વાત પહેલા પણ કરી છે. થોડો વધારે વિસ્તાર આપણે લઈએ છીએ કે વિતરાગ નિર્વિકલ્પ સમાધિ રૂપ શુદ્ધ આત્મભાવના જેના હૃદયમાં નથી તેને શાસ્ત્ર જ્ઞાન, પુરાણ વાંચન તથા તપ આદિ સર્વ નિરર્થક છે. અને આમ નિરર્થક કહ્યું એટલે શિષ્યે પ્રશ્ન કર્યો કે શું આ કહેલા સાધનો આ બધા ખરેખર નિરર્થક છે, તદ્દન નિરર્થક છે કે કંઈ પણ ફળ આપે છે? તો ગુરુદેવ તેનું સમાધાન કરે છે કે બાહ્ય ધાર્મિક સાધનો તદ્દન નકામા નથી, તદ્દન નિરર્થક બધી અપેક્ષાએ છે એમ નથી, પણ શુદ્ધ આત્માની ભાવના રાખીને આ સાધનો કરવામાં આવ્યા હોય તો મોક્ષના બાહ્ય સહકારી કારણ થાય. અન્યથા આ સાધનોથી જીવ સ્વભાવ છે ને એટલે પુણ્ય બંધ કરે પણ એને મોક્ષના એ બાહ્ય સહકારી કારણ થાય નહીં. જ્યારે શુદ્ધ આત્માની ભાવના નથી અને એ કરે છે એવા સાધન, તો એ બધા સાધન સ્વભાવ છે એટલે પુણ્ય બંધનું કારણ થાય છે. અને ત્રીજી વાત એ લીધી છે કે મિથ્યાત્વ, કષાય આદિ સહિત જે જે સાધનો કરવામાં આવે છે તે પાપ બંધના પણ કારણ બને. અને એમાં પછી આ રુદ્રની વાત લીધી કે રુદ્ર ઇત્યાદિ વિદ્યાનુવાદ નામક દસમો પૂર્વ ભણીને પણ ભ્રષ્ટ થઈ જાય છે. આ પછીથી 99મી ગાથા છે તો આપણે એ પણ લઈએ છીએ. અહીંયા 99મી ગાથામાં કહે છે કે યોગીન આત્મા નાતેન જગત જ્ઞાતમ ભવતી આત્માન સંબંધી નિર્ભાવે બિંબિતમ યેન વસતી. 99મી ગાથાના અર્થમાં કહે છે કે યોગીન આત્માના જ્ઞાતેન, એટલે જે યોગી એક અપને આત્મા કે જાનને સે જગત જ્ઞાતમ ભવતી યહ તીન લોક જાના જાતા હૈ. હે યોગી, એક અપને આત્મા કે જાને જાને સે યહ તીન લોક જાના જાતા હૈ. યે ન આત્મના સંબંધીની
भावे बिंबितम वसति, क्योंकि आत्मा के भाव रूप केवल ज्ञान में यह लोक प्रतिबिंबित हुआ बस रहा है। हे योगी, एक अपने आत्मा के जानने से यह तीन लोक जाना जाता है, क्योंकि आत्मा के भाव रूप केवल ज्ञान में यह लोक प्रतिबिंबित हुआ बस रहा है। નવાણીમ ગાથાની પહેલા ઉપોદ્ઘાત એ રીતે થાય કે આત્મા જાણવાથી સર્વ જણાય। કૃપાળુ દેવે પણ એમ જ કહ્યું છે કે જેણે આત્મા જાણ્યો એણે સર્વ જાણ્યું, જેણે આત્મા જાણ્યો તેને સર્વ જાણ્યું। અને આ 99મી ગાથાની અંદર એ વાત છે, કહે છે કે યોગીને જાણ્યો આત્મા તો જાણ્યું જગ સર્વ, આત્મ ભામ વિશે લસે પ્રતિબિંબિત જગ સર્વ। હે યોગી, એક પોતાના આત્માને જાણવાથી ત્રણેય જગત જણાય છે, ત્રણ લોકનું જ્ઞાન થાય છે। કારણ કે આત્માના સ્વભાવ રૂપ કેવળ જ્ઞાનમાં આ સર્વલોક પ્રતિબિંબિત થઈને રહે છે। અને પછી એનો વિસ્તાર જે કર્યો છે એમાં ચાર વાત લીધી છે, તે અત્યારે આપણે નથી લેતા, એનો જયારે વિસ્તાર આવશે ત્યારે લઈશું। તો આજે આ ગાથા 98 અને ત્યાર પછીથી પૂજ્ય ગુરુદેવ 99મી ગાથા પણ શરૂ કરે છે, તો એમના પ્રવચનમાંથી એનો વિસ્તાર આપણે સમજીએ। પરમાત્મા પ્રકાશ પ્રવચન વર્ડ ટુ વર્ડ ભાગ ત્રીજો, એના પાન નંબર 157। अठानवे आपसे कहते हैं कि जिसके राग रहित मन में शुद्धात्मा की भावना नहीं, उसके शास्त्र पुराण तो प्रश्न क्या कर सकते हैं। जिसमें शुद्धात्मा की श्रद्धा ज्ञान में भावना नहीं, एना शास्त्र ना पुराण बंकर तपसन क्या कर सकते। तप करे उपवास महीना महीना ना बब्बे महीना अपवा से क्या करे उसने, ये तो संसार खातर है। समझ में आया, कुछ भी नहीं कर सकता। असानों ने अपा नियमणि निमलो नियमे वसई न जासु तत्र पुराणी तव चरणो मुखवी करी चिंता को। जिसके निज मन में निर्मल भगवान आत्मा वसरा नहीं, जिसके मन में आत्मा स्थिर हुआ नहीं, निश्चय से नहीं रहता, निर्विकल्प में आत्मा नहीं रहता, ये जीव के शास्त्र ना पुराण का ज्ञान और तपसा भी क्या मुक्त हो कर सकते हैं। आई अंतर्मूर्त में भी आराधन करके आत्मा का आराधन के मुक्त होता है, पर व्यवहार इतना लाख करोड़ वर्ष है तो उससे मुक्ति होती एम सिद्ध करना है। समझ में आया। व्यवहार है दया दान भक्ति पूजा आदि व्रत खत, ये क्या, ये तो पुण्य बंध का कारण है, क्या उससे मुक्ति होगी। पीछे खुला कर सकते हैं, कभी नहीं कर सकता। जिसको वितराग निरकर समाधि रूप सद्भावना जिससे नहीं, जिसको भगवान आत्मा की शुद्ध पुण्य पाप का भाव से रही
पवित्र शुद्ध भावना नहीं, शुद्ध उपयोग नहीं, हा हा हा, शुद्ध परिणति नहीं, वस्तु के आश्रय से शुद्ध दशा नहीं, इसके शास्त्र पुराण प्रश्नादि सब व्यर्थ है। एना शास्त्र में ज्ञान सब शास्त्र के दिन मरी जाए व्यर्थ है। आरी भाषा से निम्न के है, मैंने क्या पढ़ी जब दुनिया कैसे करे, आवो मार गए आवो मार आंदोलन में आवे दापण मुकी दे सारा भगवान की सन्मुख जाए, जितना एकाग्रति इतना धर्म है। व्यवहार रत में लाख करोड़ वर्ष कहे तो ये धर्म नहीं। અને આત્માનું આરાધન અંતર્મ રૂપેપણે કરે તો મોક્ષ હોગા, અને આત્માના આરાધન લઈને આવા લાખ વાર કરોડ વાર કરોડ ભવ કરે વિનેશ હે એસે કોઈ ધર્મ બર્મ હે નહીં। હા સારી વાત ભાઈ હે શરીર નિરોગ રહે એમાં ક્યાં હોતા, એ બી નિરોગ રહેનાર તો રહે તપસા કરતે મન નિરોગ રહે તો એસા નહીં। હા હા उसकी सब क्या आत्मा आत्मा निरोग रहे ही बात है। यहाँ पर विकल्प रहित विकल्प सहित रोग है। व्यवहार रत्न त्रिनो विकल्प रोग है। आया आत्म भ्रांति सम रोग नहीं। सदगुरु वैद्य सुजान गुरु आज्ञा संपत्त नहीं। औसत विचार ध्यान एम कहीं अपा करवा सबका कर फरत पाव ये कोई कही होनी चाहिए हिम्मत ऐसा कहा आत्मा सिद्धि में। आया भ्रांति राज से पर से मेरे लाभ होगा, बड़ा रोग है भ्रांति का। उन परिणाम से देवगुरु भक्ति से के जात्रादि से मेरा कल्याण होगा, ये आत्म भ्रांति बड़ी है। समझ में आया आत्म भ्रांति सम रोग नहीं, ऐसा जैसा रोग शरीर का रोग तो जड़ का है उसमें क्या है। सदगुरु वैद्य सुजान सुजान हो आ जिसके यथार्थ भान हुआ है अनुभव है कि सदगुरु एम कहते हैं गुरु आज्ञा संपत्त नहीं। औषध विचार ध्यान इन्हें बताया ये आत्मानु ध्यान ही औषध। समझ में आया एनो विचार ज्ञान ने ध्यान नहीं हो। इसका ज्ञान ने उसका ज्ञान ये अवसर है, जन्म मरण मटाने का ये अवसर है। मार्ग आगे आई तो देव स्वभाव का आराधन ये चीज बात कर बताना है भाई कि सब व्यवहार आदि हो ये सब बंद का कारण है। हवे आ लोको ने एम केवू तो व्यवहार मदद करे व्यवहार तो शुभ राग है, वितरागपणा ने प्राप्त में ये राग मदद करे ये खुलासा करते कि शास्त्र पुराण तपसादी सब जन जिसको सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र आत्मा का आश्रय से हुआ नहीं, जिसके जिसने आत्मा का आश्रय लिया ही नहीं आत्मा का आश्रय किया नहीं, ये प्राणी शास्त्र में भणतर करे लाख करोड़ और तपस्याओं करे व्रत पाले सब व्रता है आत्मा का लाभ है।
तो प्रश्न करता है कि क्या बिल्कुल व्यर्थ है, बिल्कुल निर्थक है, इसका प्रश्न है। इसमें तीन बोल लेते हैं, चला गया सुनो, उसका समाधान बिल्कुल तो नहीं, लेकिन वितराग सम्यक रूप शुद्धात्मा की भावना सही तो वितराग विनानी निर्वीक संगत दर्शन एनी जो भावना शुद्धात्मा की भावना है। वितराग संकित रूप ईशु क्या, वितराग संकित रूप क्या कि निशुद्धात्मा की भावना शुद्ध भगवान पूर्ण शुद्ध उसकी भावना उसका नाम वितराग सम्यक दर्शन। समझ में आया? वितराग संकित रूप एक बार निशुद्धात्म की भावना, वितरागी सम्यक निश्चय इत अर्थान शुद्धात्मा की भावना, शुद्धात्मा में एकाग्रता। बाहर में क्या दिखे है, साई संकित होने चतुर्थी राज करता हो क्या है, शाही समकी थी चतुर्थी का राज हो, इस बात सन 2000 ईस्वी हो, अंतर की भी चीज है। भाई में सब त्याग कर बैठे हो, नग्न मुनि आदि पंच महावर पालते हो, पंच महावर मतलब धर्म मानते क्रिया प्रमिता दृष्टि है, आत्मा में व्यवस्था करता अच्छा है, व्यस्त भूंडा हो ही करता अच्छा, संकीति है तो ग्रस्त मोक्ष मार्ग में है, मोक्ष मारे ने अंगारो पुनराग को धर्म मानते तो ये महा हल्का है, मोक्ष मार्ग में नहीं ऐसा लिखा है, साव ग्रस्त कंडाचार। हाँ ग्रस्ताश्रम में पर जो आत्मा का आश्रय लेकर सम्यक दर्शन प्रकट हुआ तो ये मोक्ष मार्ग में है, और अंगार होकर राज से धर्म मानते हैं क्रिया मेरी है जड़ की मैं करता हूँ तो मेरे लाभ होगा, तो ये मोक्ष मार्ग का विरोधी है, मिथ्यादर्शी है। समझ में आया? एक तो ये के वितराग संकित रूप निशुद्धात्मा की भावना सहित जो व्यवहार हो तो व्यवहार को बहिरंग स्व कारण कहते हैं, बहिरंग स्व कारण साथ है निमित बसित। समझ में आया? वितराग संकित रूप निशुद्धात्मा की भावना, हा हा हा, ज्ञान स्वरूप भगवान पूर्ण प्रकाश पिंड प्रभु, उसमें वितरागी संकित अर्थान शुद्धात्मा की भावना, राग ने व्यवहार की भावना नहीं, परनी भावना नहीं, शुद्धात्मा की भावना। देवगुरु शास्त्र की भी भावना नहीं, एम कहीं नहीं, वितरागी संकेत इस सच संकेत ये शुद्धात्म की भावना, भगवान पूर्णानंद शुद्ध उसकी भावना, ये वितराग संकेत। आचार्य स्वामी समझ में आया? वितराग का मार्ग वितराग की पर्याय से शुरू होता है, तो राग की पर्याय से शुरू वितराग मार्ग है। लाख व्यवहार रत्न त्रय हो वो तो नियम सार में चाह के तो कथन मात्र व्यवहार रत्न त्रय तो अनंत बैर किया, उससे कोई लाभ हुआ नहीं, संसार रहा ऐसा नहीं से व्यवहार रत्न त्रय जी कथन व्यवहार इसे कथन मात्र ऐसा अनंत बैर किया, देव गुरु शास्त्र की श्रद्धा भक्ति पंचम। नवमी ग्रेस किया भाव, वो कुछ धर्म जान नहीं थी,
એટલે મુક્ત કા માર્ગ નહીં. હા હા, અને અહિયાં પૂરા પણ ભગવાન કા આશ્રય લઈને ધર્મધામ પ્રગટ થયા. કોઈ વિતરાગી સંકિત શુદ્ધાત્મા કી ભાવના મુક્ત માર્ગ મે. હા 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 હા, સમજ માં આયા? વર્તમાન માં ગડબડ બહુ હોય એટલે આ ગરીબ લોકો ને પકડવું સારી છે. રાણી રાજપત્ર વાળા પડે એ વ્યવહાર થી લાભ થાય એમ ઠેકાને ના પાડે છે. એકાંત છે, એકાંત છે, એકાંત મીઠા છે. અરે ભાઈ ઘૂમતો શું થાય? સમજ માં આયા? ત્યાં કેતે હૈ कि अपना आत्मा आनंद कंद प्रभु वो रागी नहीं, अल्पज्ञ नहीं, पूर्ण सर्वज्ञ प्रभु, सर्वज्ञ स्वभावी, सर्व आनंद स्वभावी, सर्व वीर्य स्वभावी, सर्व दर्शन स्वभावी, सर्व ईश्वर स्वभावी, ऐसा जो शुद्ध आत्मा उसकी भावना आ भावनी भावना एकाग्रता ये भीतरागी सम्यक दर्शन है. समझ में आया? ये सच्चा सम्यक दर्शन है हम कहते हैं. ऐसा हो तो मुख्य ही बाह्य सहकारी कारण है. बस बाह्य तरीके अभ्यंतर से बाह्य तरीके, अभ्यंतर तो स्वभाव शुद्धात्मा की भावना. अने देवगुरु शास्त्र ने भक्ति सत्साली बाह्य बाह्य सहकारी कारण है, बस इतनी बात. उससे कोई मुक्त मार्ग है कैसा है? यदि वितराग संकीर्ति अभाव हो, श्रद्धा हो, वितरागी संकीर्त नहीं, व्यवहार श्रद्धा आदि हो, यह सहित अभाव हो तो पूर्ण बंध के कारण है, तो उसको पूर्ण बंध होगा. हा हा हा, आया. और जो मिथ्याग राज आदि सहित हो, हा हा हा, व्यवहार श्रद्धा में भी भ्रष्ट हो, समझ में आया? मिथ्या तो रागादि सहित तो पाप बंद के कारण है. वस्तु की स्थिति आ है. कहा ने जैसे रुद्र विद्यानुवाद नामा दसवें पूर्व तक शास्त्र पढ़ा था. भ्रष्ट हो गया. समझ में आया? तीन बोल लिया कि व्यवहार जो कहते हैं देवगुरु शास्त्र की श्रद्धा पंचमावतारि भाव शास्त्र का पंत, वो जो आत्मा सन्मुख ने विदराग समकी जो शुद्धात्मा की एकाग्रता रूप शुद्धा वितराग संकीत अर्थांत शुद्धात्मा ने एकाग्रता रूप ऐसी दशावंत को बाह्य सहकारिणी निमित्त कहने में आता है. समझ में आया? सहकारी निमित्त ही कहीं आत्मा को करे कुछ या नहीं? समझ में आया? बाह्य सहकारी है, बाह्य चीज राग, बाह्य अंतर्मा तो आत्मा का आनंद तर्प का झुकाव परिणत हुआ हो, शुद्धात्मा की भावना वितराग निमित्त संकेत हो, बाह्य मान निमित है. जब आप मोक्ष मार्ग व्यवहार कहा ना, जिसको निश्चय सम्यक दर्शन है उसको देवगुरु शास्त्र की श्रद्धा में है तो राग, निश्चय संकेत मां व्यवहार संकेत उसका आरोप दिया है नहीं संकेत, तो आरोप सहकर
सर देखकर निमित्त को अंदर में व्यवहार कहने में आया। हा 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 हा, अपना शुद्ध उपादान आत्मा ध्रुवे नहीं, शुद्ध उपादान अंतर में निश्चय स्थिरता दृष्टि ज्ञानी रमणता, ये निश्चय सम्यक दर्शन वितरागी सम्यक दर्शन, ये शुद्ध भावना शुद्धात्मा की भावना। उसकी साथ जो आ राग आदि हो व्यवहार बाय सहकारी कारण कहने माता है, ये सहकारी कारण है तो नीचे है ऐसा नहीं। समझ में आया? नीचे ही तो अपना स्वभाव के आश्रय से ही है, तो बाय है तो नीचे है ऐसा नहीं, पर नीचे है अंतर में उसको बाहर राग वादि हुए व्यवहार सहकारी निमित्त कारण कहते हैं। हा हा हा, और कोई वितराग संकी के अभाव आम श्रद्धा हो देव गुरु शास्त्र की श्रद्धा आदि पर वितराग संकी न थी। समझ में आया? शुद्धात्मा की भावना भाव जी टिकावनी भाव उसकी भावना न थी, कहीं व्यवहार श्रद्धा भी हो तो पूर्णबंध के कारण है, पूर्णबंध के कारण है। तपस्या शास्त्र ज्ञान व्यवहार श्रद्धा नव तत्व ने आदि ये सब पूर्णबंध का कारण है। नारक धारी भाई आओ हम चारों को नहीं खाए जाओ चमे। हाँ हाँ, स्थानक वर्ष मारो तप ने त्याग ने बनी से नहीं आवे से नहीं जीवन लाल मुखिया जैन स्थानक वर्ष सत्र अहमदाबाद मुंबई थी जैन प्रकाश बधु आ भर हो तप करो आने आम करो ना त्याग करो ना पर वस्तु विना सेतांबर में आ जात्रा हूं कर कर्मधन पूजा करी तीर्थ करी पूजा करी धामधूम करी लाख बे लाख खर्चा ने ऐसी बातों आती है। हा हा हा, आत्मा ना स्वभाव नी भावना रहित जीव है एम कहते हैं, उसको ही व्यवहार रत्न त्रियादि व्यवहार अभाष है, पर हो त्रिपुण बंध का कारण उससे धर्म चिंतित नहीं। हा हा हा, भाई नीचे ही नहीं पर व्यवहार है उसमें कुछ कुछ नीचे है थोड़ा। ये कहते थे बस सुना है तो बस। और मिथ्यात राजा भी सही तो श्रद्धा भी विपरीत अने राग भी विशेष तो एक पाप बंद का कारण है। हा हा हा, जैसे कि रुद्र वगैरह विद्यानुवाद दसवें पूर्व तो भिणा जो भ्रष्ट हो जाते। हा हा हा, जेम जिसमें भगवान आत्मा का बेटा न हुआ त्रिलोक नो नाथ त्रिलोक सार बार अंका सार। हा हा, ऐसा प्रभु ये दृष्टि में ज्ञान में आया नहीं तो उसको सब व्यवहार व्यवहार से संसार है या मत जन्म मरण मच मिटेगा नहीं। हाँ हाँ हाँ, मीठा दृष्टि पर अहिया व्यवहार तो संकित है ने, इसलिए गहना तो संकित रही संकित नहीं पिक्चर व्यवहार तो संकित रही पर व्यवहार श्रद्धा हो तेनी साथ हो तो पुण्य बनता है। अने जिसका जी व्यवहार श्रद्धा का ठिकाना नहीं देवगुरु शास्त्र ना कहीं ठिकाना नहीं व्यवहार करे ये तो साथी है मिथ्या तो है साथी राग भी है। हाँ हाँ हाँ, पाप बंद का कारण है। हा हा हा,
હવે નવાણું આવી ગાથા. આગે જેમ જીવ ભવજીવો ને આત્મા જાન લ્યા જજબા થે નવાણું માં ઉન્હોને સબ જાના એકમ જાણી ગઈ તું સમમ જાણી એનો ખુલાસો કરતા. હા હા જિસને જીસ ભય જીવો હોય ભગવાન આત્મા જ્ઞાન ને આનંદ સ્વરૂપે પ્રભુ ઉસકા સ્વ સન્મુખ હોકર આત્મા કા જ્ઞાન હોવા ઉન્હોને સબ જાના એને બધું જાણ્યું જાણને લાયક થી જાણ્યા તો સબ બધું જાણ્યા. હા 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 નવાણું જોઈએ જાણ્યું જગું જાણ્યું હવે અપમ કરી બાવળી બિંબ્યું જેણ વસી આ ભારે ભાઈ પરમાત્મા હે યોગી આત્મના જ્ઞાન એનું એક અપને આત્મા કા જાણને છે જગત જ્ઞાન ભવતી તીન લોક જાણા જાતા હૈ. હા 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 એની વ્યાખ્યા ચાર પ્રકાર કરતી સમજમાં આયા જેણે ભગવાન આત્મા પ્રજ્ઞા આનંદ સ્વરૂપ ઉષ્ણતા જીસો અંતર્મુખ શુદ્ધાત્મા કી ભાવના સે પ્રગટ હુઆ સમજી સમજ મેં આયા તું કહે સબ જાના ક્યો કે આત્મા કે ભાવ રૂપ કે જ્ઞાન મેં જે લોક પ્રતિબિંબિત હોવા બસ રહા હૈ જિસને આત્મા જાણ્યા ઉસકા જ્ઞાન મેં લોકાળા લોક આવી ગયા. ચાર પ્રકાર કરેગા ભાવાર્થ વિતરાગ નિર્વિકલ્પ સ્વસંવેદન જ્ઞાન છે શુદ્ધાત્મ તત્વ કે જાણને પર સમસ્ત ભાદર સંગ્રામ શાસ્ત્ર જાણા જા દેખો એમ કે ના કે જોઈએ અપે જાણ્યું જગું જાણ્યું તો જગત જાણ્યું એનો ઉસકા અર્થ કરતે હોય વિતરાગ નિર્વિકલ સમાધિ સંવેદ જ્ઞાન આ જ્ઞાન હો શાસ્ત્ર જ્ઞાન નહીં. હા રાગ રહીત અભેદ અપના આત્મા કા પ્રત્યક્ષ વેદન જ્ઞાન છે એ જ્ઞાન એસા શુદ્ધાત્મ તત્વ કે જાણને પર એસા જ્ઞાન છે શુદ્ધાત્મ તત્વ કે જાણને પર. હા વિતરાગ નિર્વિકલ્પ સ્વસંવેદ જ્ઞાન છે શુદ્ધાત્મ તત્વ કે જાણને પર કેસે જાણને પર કિસકો જાણને પર કે શુદ્ધાત્મ તત્વ કો કેસે જાણે પર કે વિતરાગ નિર્વિકલ્પ સ્વસંવેદ જ્ઞાન છે જાણને પર. હા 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 સમસ્ત દ્વાદશ અંગ શાસ્ત્ર જાણા જાતા એટલે એને બાર અંગ જાણ્યો કેમ કે બાર અંગ મેં કેના થઈ જાણ્યા સબ જાણ્યા. હા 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 સમજ આયા ક્યો રામચંદ્ર પાંડવ મહાપુરુષો રામચંદ્રજી પુરુષોત્તમ પુરુષ. આ હા હા પાંડવ ધર્મરાજા ભીમરા અર્જુન સ્વદેવ નિકુંજ પાંડવ ભરત ભગવાન ઋષભદેવ ભગવાનના પુત્ર ભરત સગર ચક્રવર્તી આદિ મહાન પુરુષ. એ જિનરાજ કી દીક્ષા લેકર હા હા વિતરાગી સમ્યક દર્શન સહિત જિનરાજ વિતરાગી દીક્ષા લેકર હા હા
रामचंद्र जी बलदेव महापुरुष चरम शरीर आखिर का शरीर ये भवे केवल ज्ञान करके मोक्ष पाया। पांडव पांच तीन तो ये भवे केवल ज्ञान करके मोक्ष पाया, दो बड़ी विकल्प रही गया। अरे मुनि ने किसी में शत्रु जैसे हाँ बड़ा मुनि को क्या लोटाना पड़े तो लोहा का तरह या नहीं दुर्योधन ना पानी से हथिया लोहा का दागिना दागिना से अब उसमें नुगट यहाँ यहाँ बाल लिंगी संत अमृत ना झरना ना वेदन है। दो मुनि को ऐसा विकल्प आया पर आराधन होकर एकावतारी हो गई समझ में आया। तो उसने भी बारंगी जाना कह सके बारंग ना सार जाना तो बार सब जाना दुख है। जिनराज की दीक्षा लेकर दर्शन को पढ़कर बारंग पढ़िया भरत पांडव रामचंद्र सजराज दीक्षा लेकर बारंग पढ़कर दर्शन पढ़ने का फौ बारंग पढ़ने के बारंग नार्थ जेमा चौदह पूर्व तो एक भाग है और बारंग तो इसे विशेष है पांच भाग है और मैं तीजा भाग पूर्व है दूसरा दो भाग विशेष है सब मिलकर बारंग ऐसा पढ़ने का फौ निश्चय रत्न त्रय स्वरूप जो शुद्ध परमात्मा निश्चय रत्न त्रय स्वरूप जो परमात्मा उसके ध्यान में लिन केवू ध्यान के नीचे रत्न त्रय स्वरूप हा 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 बात भगवान पूर्णानंद स्वभाव जिसने निश्चय रत्न त्रय में जिसने ध्यान में ली हा हा उसके ध्यान में लीन हुई तीसरे थे इसलिए वितराग संवेदन ज्ञान कर अपने आत्मा का जानना ही सार है। इसलिए वितराग संवेदन ज्ञान कर शास्त्र से नहीं अपना ज्ञान की पर्याय से अंतर में ज्ञाता को जानकर स्व संवेदन सीधा जानकर पांडवों रामचंद्र जी भरत आदि सगर आदि चक्रवर्ती हो बे गया से नरक में बाकी दस चक्रवर्ती मुक्त पदार समझ में आया सखनना राज रामचंद्र जी बलदेव श्रृंखन राज भरत सखनना राज पांडव महा युद्धा था नहीं ये योद्धाएं अपना बारंग का जानकर अंतर्मा ध्यान में भी एम कहते हैं समझ में आया जहाँ भगवान पूर्णानंद विराजते हैं आत्मा हो त्यां उतरी के अंदर में ऊंडा उतर गई जहाँ तल तल स्पर्श हो पूर्ण आनंद का स्पर्श हो ऐसे अंदर में भी मार्ग बारी बारी कैसे समझ में आया ये वितराग संवेदन ज्ञान कर अपने आत्मा का जानना ही सार है। राग व्यवहार ये सार नहीं हम कहते हैं अभी बात आखिरी पड़े लेकिन अभ्यास नहीं बोलो ऊंधो अभ्यास करो प्रभु रही
ગયો કે છે તેમ બધા અભ્યાસ કર્યા પોતે અભ્યાસ કરીને લાયક ચીજ રહી ગઈ છે. आत्मा के जानने से सबका जानपना सफल होता है. किसकी व्याख्या करी के जोगी अपे जानी उन जगु जानी होगी एनी व्याख्या करती है. बे पद है ने जिसने आत्मा जाना ये जग जानू तो जग जानू जग जानना पे बोल बिन किया कि जिसने आत्मा जाना एने बारंग जाना ये जग माया ने. हा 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 समझ में आया. जेने भगवान आत्मा ने जानो एने जगत ने जानो. हवे उतरा चार भेद. एक तो बारंग का जाना क्योंकि बारंग का सार जो आत्म तत्व तो जिसने जाना एने बारंग जाना अथवा तो बाह्य ज्ञान का सफलपना किया उसने. क्या किया समझ में आया. આવી ચીજ કરી છે જીવન એ વાંચવા નહીં નવર સમરે પાપ ના પોતા ફેર વાંચવા છો. હજી વાતે તો ખબર પડે ને હજી વાત રે ન મળે નવરાશ ન મળે. નવરાશ ક્યાં કે છે ફૂટફટ ફૂટફટ ફૂટફટ. કેવળ જ્ઞાન ના કપાટ ખુલીને ક્યાં છે. પ્રભુ એક વાત જો તો ખરો કે છે તેરી ચીજ અંદર મહાપ્રભુ ચૈતન ભગવાન વિરાજતે નાથ અને ભાઈ એની તો રક્ષા કર. जीता जितना जे प्रकार स्वरूप है ये प्रकार है निर्विकल वितराग से उसकी भावना में जोड़ा जाता था तो उसने बारंग जाना अथवा बारंग का सफल पड़ा हुआ. हाँ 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 दो बात है ना. वितराग समय जानकर अपने आत्मा का जानना विस्तार है. અને આત્મા કે જાણે સબકા જાનપણા સફળ હોતા હૈ. ભગવાન આત્મા વર વિનાની જાન જોડ દિયા. વર સમજતે દુલ્લા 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 નમળે જાન જોડ દિયા. લાખ માનો છે સ્વર્ગમ રાજા અને બેન્ડ ને દયા દાન ને વ્રત ને ભક્તિ ને તપ જોડ દીયા. વર નમળે ભગવાન જોડી. હા હા વિતરા સ્વ સંવેદન જ્ઞાન કર અપને આત્મા કા જાનના સાર હૈ. હા હા બારને જાણીને પણ સાર તો આત્મા કા જ્ઞાન ને કરના. પ્રશ્ન ભી આયા હૈ ને કે બારંગ કા જાનના એ વિકલ્પ હૈ. પણ ઉસમે ભી અનુભૂતિ કરને કી બાત ક્યા હૈ. સમજ માં આયા હૈ ને. ઉસમે આપ પ્રસંગે બીજો પણ સંશય હોતા હૈ. કોઈ જાનસે દ્વારસંગ કા અપૂર્વ લબ્ધિ હૈ. બારંગ કા જ્ઞાન કોઈ અપૂર્વ બાત હૈ. તેનું સમાધાન દ્વારસંગ જ્ઞાન પણ વિકલ્પ હે. ઉસમે પણ એમ કહ્યા હૈ કે શુદ્ધાત્મા અનુભૂતિ મોક્ષ માર્ગ હૈ. બારંગ મેં પ્રમુખ રહ્યા કે આત્મા આનંદ મૂર્તિ ભગવાન ઉસકા અનુભૂતિ એ મોક્ષ માર્ગ હૈ. રયાદાન ને વ્રત ભક્તિ ભક્તિ મોક્ષ માર્ગ બારંગ મેં કહા નહીં એમ કહેતે હૈ. સમજ મેં આયા. इस कारण जिन्होंने अपनी आत्मा जानी उन्होंने सबको जाना. एक बोल खुलासा किया आज कैसे आकार
मोटा मोटा बड़ा आचार्य आ बात ने मान रखी रस सुधा थे आ चार बोल में पचावे आ व्याख्यान बड़े बड़े आचार्यो ने माना है। हा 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 जिसने आत्मा आनंद सो भगवान जान लिया उसने बारंग जाना अथवा बारंग का सार जाना तो बाह्य ज्ञान का सफलपना उसको कहते हैं। यार अपना ज्ञान न क्या एक लाख शास्त्र का ज्ञान करी सफल नहीं समझ में आया वो माल एक बोल का बीजा बोल चार बोल कहेगा अप्पा जाण्यू एने जगू जाण्यू आत्मा जाण्यू एने जगत जाण्यू ये शब्द उसका चार अर्थ करेगा समझ में आया। एक तो अर्थ एक किया जिसने भगवान आनंद का नाद प्रभु परमात्मा स्वरूप उसका वितरागी स्वसमेधन ज्ञान से जाना पता वितरागी स्वसमेधन ज्ञान से जाना एने बारंग ना सार जाना बारंग एने सफल किया। समझ में आया लोग इन थी कहते नाम आप काना प्रेम होना करे एम कहते हैं क्या किया से काना प्रेम होना करे उग्र चोपड़ा में नाम लिखा है नहीं उसके पास इतना है उसके पास इतना कोई भूली गया दस हजार हूँ इस पास तो भूली गया पाना फरेन होना जड़े हम कहते हैं आ पाना फरेन निर्विकल समाधि प्रकट था हम कहते हैं परिणति फरते फरते निर्विकल समाधि आनंद आ गया पैसा आवे होना दूर में है हा धम है बोला दूर में है नहीं मरी नहीं ना सब सच्ची बात है तो आयु लाल क्या लाल नहीं बाबा कायला वाला लाला भगत कायला वाला लाला भगत क्योंकि त्या एक बाबा है हर तुम तेरी से पाई पाई लेने हवा अभी तो पहले से बहुत गुमत है सौ रुपये में थी अरे ये पकड़ क्या मरी गयो क्या घना वर्ष से नब डाबली में जो है तो कण हो तो अरे आ बाबो कहीं कम थियो छे घणो समझते सर्पना छोटा सर्प छोटा सर्प डाबली में कड़ा नहीं गया अरे बाबो मरी ने कणो थियो ममता थी हाँ लक्ष्मी जाने तो आनंद में परमात्मा था बाहर ने लक्ष्मी में जाए तो कड़ा होगा त्या એ રીતે અઠ્ઠાણુંમી ગાથાનો વિસ્તાર પૂરો થયો અને નવ્વાણુંમી ગાથાનો કેટલોક ભાગ ગુરુદેવે વિસ્તારપૂર્વક સમજાવ્યો। નવ્વાણુંમી ગાથા ઉપર ઘણો વિસ્તાર કર્યો છે અને ચારે ચાર વાત મહત્વની છે એ બધું આપણે આવતા સ્વાધ્યાયમાં લઈશું। આજનો સ્વાધ્યાય અહીંયા સુધી રાખીએ છીએ। अनंत सुसंत चली दिन